ओके, त्याला काढायचं आहे. आपण खारेगावला आहे, उद्या कसे काढता येईल तिकडे. सो गाइस, काही साधना आपल्याकडे आहे, त्याच्यामार्फत अपन हे सब कुछ रिमूव करेंगे. थोड़े बहुत चीज़ें हैं जो निकालने के काम आएंगे. थोड़ा कठिन होता है संभालना, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा मधुमक्खियाँ हैं और छत्ता भी नहीं, वो बहुत ज़्यादा ऐसे ऐसे करके है. देखते हैं क्या हो सकता है.